बहुत बेहतरीन है। ये करीब सद्दाम भैया बनाने वाला। कैसे प्लेट है सद्दाम भैया? 120 रुपये प्लेट है। आप सब भी आइए खाने के लिए। इसका चावल देख रहे कितना सॉलिड निकल रहा है। बहुत चिकन वाला चावल भी कितना सॉलिड निकल रहा है इसका। देख सकते हो ये चिकन।